क्या आप भी ठंड में सर्दी खांसी से परेशान रहते हैं? तो जानिए उसे ठीक करने का घरेलू तरीका जो कि आप किसी भी उम्र के लोगों को दे सकते हैं। सबसे पहले अदरक और शहद का सेवन करें। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले की सूजन कम करते हैं और शहद गले को सुकून पहुंचाता है। दूसरी सरल उपाय है तुलसी और लौंग का काढ़ा। तुलसी में रोग प्रतिकारक क्षमता होती है और लौंग खांसी को दूर करने में मदद करती है। इसके अलावा गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे करना गले की खराश को तुरंत राहत देता है। चुटकी भर हल्दी को दूध में मिलाकर पीने से भी खांसी में आराम मिलता है। इन आयुर्वेदिक नुस्खों को अपनाकर आप सर्दी और खांसी से जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। तो इस सर्दी खांसी में प्राकृतिक इलाज अपनाएं और स्वस्थ रहें। आयुर्वेदिक उपायों के साथ स्वस्थ जीवन।